हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? वेलकम टू द ब्यूटीफुल चैनल पढ़ाई का कवच. माई सेल्फ तोसिफ सर. स्टूडेंट, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द यूनिट नंबर 5, मूवमेंट टुवर्ड इंडिपेंडेंस, लास्ट पार्ट, पार्ट नंबर 4. As you know, student, in our previous parts, we have discussed about the various independence movement which is raised inside the India. Let us briefly introduce. Let us start. Initially, we have understood about the Simon Commission. John Simon, who was come to India for the reforms, but the people opposed the entry of Simon at various parts inside the India. Then after, the Nehru Committee was formed to present the detailed constitution document to the British Parliament. After that, the Jawaharlal Nehru started the demand for complete independence. Then the Gandhiji started the Dandi Yatra from 1930, and due to the Dandi Yatra, the fierce nationalism created in the entire country. Gandhi-Irwin Pact, Round Table Conference and Moratorium of Satyagraha. After that, the Quit India movement was started. Many fierce movement was started at that time of in India. Like strikes, harmful activities during the Quiet India movement was also takes place, and the failure of the government in crushing the struggle was also there. After that, the Azad Hind Fauj and the Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose ki jo ICE examination ke andar, ke Indian civil examination ke andar top rankers ke andar aaye the, aur Britishers ke samne jinhone badi makkamta se lada tha. आज़ाद हिंद फौज एंड द इंडियन इंडिपेंडेंस लीग. उसके बाद सिक्वेंशियली रास बिहारी बोस ने सुभाष चंद्र बोस को प्लेटफॉर्म दिया आज़ाद हिंद फौज के प्रेसिडेंट यानी के मेन मुखिया बनने का. उसके बाद सुभाष चंद्र बोस ने गवर्नमेंट इस्टेब्लिश की. सुभाष बाबू बाद में उनकी मृत्यु हुई, और लास्ट में जब ये मूवमेंट जब चरम सीमा के ऊपर था, after that the Lord Mountbatten came to India and presented the detailed formula for the division of India, which was the last solution, because the Muhammad Ali Jinnah, who was the president of Muslim League, is not convinced to form a united India which is involving the Pakistan. So in order to satisfy the demand of all the parties, the Lord Mountbatten presented the plan for the division of India. Now let us talk about the Indian Independence Act. In today's part, let us start. Indian Independence Act is passed in the July 1947. The British Parliament passed the Indian Independence Act according to Mountbatten plan. So the plan presented by the Mountbatten is a basic outline for the Indian Independence Act. According to this, India's first Governor General was Mountbatten, and Janab Jinnah was the Governor of General of Pakistan. By this act, India's dependence on British rule came to an end. British yani ki ब्रिटेन की सरकार ने अपनी संसद के अंदर ये स्वतंत्रता का धारा पास किया, और उसके हिसाब से भारत के पहले गवर्नर जनरल जो थे वो हुए माउंटबेटन, और जो जिन्ना थे वो पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल घोषित किए गए. इस एक्ट के द्वारा भारत में जो ब्रिटिश शासन का एक सूर्योदय था वो अस्त हुआ. Therefore, Gandhiji considered this act as the one and only best and beneficial act given by the Britishers to India.
गांधी जी ने बड़े ही सार्कास्टिक मैनर में ये कहा कि अंग्रेज़ों के द्वारा ये एक और एकमात्र ऐसा कानून है कि जो भारतीयों के फायदे के लिए बनाया गया और भारतीय के लिए सर्वश्रेष्ठ था. सो दिस इज द एक्ट विच वॉज फॉर्म्ड बाय द ब्रिटिशर्स फॉर द इंडिपेंडेंट इंडिया. The last viceroy of the British government organized a function in New Delhi at the midnight of August 14. The Union Jack of England was brought down from the pole and the Indian national flag, tricolor, was hoisted. जो आखिरी ब्रिटिश गवर्नमेंट के वाइसरॉय थे उन्होंने नई दिल्ली के अंदर 14 अगस्त को रात को एक फंक्शन ऑर्गेनाइज किया था कि जिसके अंदर इंग्लैंड का जो झंडा था उसे उतार कर भारतीय तिरंगे को वहाँ पर लहराया गया. द डॉक्यूमेंट्स अट्रीब्यूटिंग इंडिपेंडेंस टू इंडिया वर हैंडेड ओवर बाई माउंट बैटन टू सी राजगोपालाचारी द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया. बस यहाँ पे बहुत एक स्टूडेंट को समझने में दिक्कत होती है कि अभी मैंने कहा कि द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया वॉज माउंटबेटन. हाँ, तो माउंटबेटन थे फर्स्ट गवर्नर जनरल इंडिया के, लेकिन पहले स्वतंत्र भारत के जो गवर्नर जनरल हुए वो है सी राजगोपालाचारी, जो स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल हुए. एंटायर एटमॉस्फेयर वॉज फुल ऑफ एक्साइटमेंट. पूरा वातावरण जो भारत के अंदर था वो अंग्रेज़ों के चुंगाल में छूटने के बाद बड़ा ही आनंददायक था. Entire process of transfer of power was completed. पूरी जो सत्ता का एक हस्तांतरण है कि एक ब्रिटिशरों के हाथ में से भारतीयों के हाथों में देने का, वो पूर्ण हुआ था. August 15, 1947 was an excellent dawn for India. 15 अगस्त 1947 का जो सूरज है वो भारत में एक बड़ी ही खूबसूरत सुबह लेके आया. All celebrated the first independence festival very pleasantly and cheerfully in the entire country. Everywhere people hung torans, a good omen on doors, sweets were distributed in schools. Many people who had taken vow felt relieved on its fulfillment. But Gandhiji was shocked due to the partition of India, and therefore he was deeply plunged into grief and drifted into meditation. 15 August ka jo suraj uga कि जिसमें भारतीयों ने पहली बार आज़ादी की सांस ली, सभी ने इस त्यौहार को बड़े ही धूमधाम से और बड़े ही जश्न से मनाया. पूरी कंट्री के अंदर सभी जगह पे लोगों ने तोरण लटकाए, घर पे मिठाइयाँ बेची, स्कूल्स में कई लोगों ने इसको एक त्यौहार का रूप दे दिया गया. लेकिन गांधी जी जो थे वो तभी एक गहरे आघात के अंदर थे, क्योंकि गांधी जी को एक अखंड भारत चाहिए था कि जिसके दो टुकड़े हो गए थे अभी, एक पाकिस्तान और एक भारत. और इसीलिए वो बड़ी ही घोर निराशा में चले गए और मेडिटेशन के अंदर चले गए थे. सो पूरे देश में जब जश्न मना रहे थे लोग, तभी गांधी जी जो थे वो बड़ी निराशा के अंदर थे कि उनका सपना जो था कि अखंड भारत का, वो टूट चुका था. आफ्टर दैट द टॉपिक इज इंडिया बिकमिंग इंडिपेंडेंट एंड द इमीडिएट प्रॉब्लम्स ऑफ इट. भारत को सिर्फ स्वतंत्र होके पूरा काम चल जाने वाला नहीं था, फिर उनको इतनी बड़ी आबादी वाले देश को भी चलाना था और उसके लिए कई बड़ी बड़ी मुश्किलें जो है वो भारत के सामने, यानी कि भारत के जो राजनेता थे उनके सामने मुंह खोलकर खड़ी थी. इंडिया एंड पाकिस्तान टू सेपरेट इंडिपेंडेंट नेशंस केम इनटू एग्जिस्टेंस एज अ रिजल्ट ऑफ माउंटबेटन प्लान एंड अकॉर्डिंग टू द इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947. भारत और पाकिस्तान दो अलग अलग स्वतंत्र राज्य अस्तित्व में आए माउंटबेटन प्लान और इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट की वजह से. द रिजोल्यूशन टू द फॉलोइंग प्रॉब्लम्स हैड टू बी फाउंड आउट. जो समस्याएं थी
उनको आइडेंटिफाई कर लिया गया। सबसे पहले तो रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ मिलिट्री फोर्सेस, यानी कि जो मिलिट्री फोर्सेस थी उनको रीऑर्गेनाइज किया गया, जो लश्करी दल था हमारा पूरा। डिस्प्यूट्स ओवर एसेट्स एंड प्रॉपर्टी, ये दूसरा मुद्दा कि जिसके ऊपर काफ़ी घमासान छिड़ने वाला था कि मिल्कत और जो जायदाद है वो किसकी रहेगी, भारत की या पाकिस्तान की। डेब्ट्स एंड क्रेडिट्स, जो भी जमा पूंजी है और जो भी कर्ज है वो किस तरीके से डिवाइड होगा। प्रॉब्लम एंड सेटलमेंट ऑफ रेफ्यूजीज, कि जो सरहद के ऊपर बसे लोग हैं उनका क्या होगा। फिफ्थ, पब्लिक सर्विसेज एंड द अरेंजमेंट ऑफ सिविल सर्वेंट्स एंड एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ। ये तो सही है कि भाई सिविल सर्वेंट्स यानी कि जो सरकारी लोग हैं नौकरी के अंदर, उनका अरेंजमेंट किस तरीके से होगा। सिक्स्थ है कि डीमार्केशन ऑफ इंटरनेशनल बाउंड्रीज ऑन ईस्टर्न एंड वेस्टर्न साइड ऑफ इंडिया टू बी फिक्स्ड एक्सेट्रा। पूर्वी और पश्चिमी जो भी एक सरहद है वो तय करना भी एक सबसे बड़ा चैलेंज था। अ फाइव मेंबर कमिटी कंसिस्टिंग ऑफ टू रिप्रेजेंटेटिव्स ईच फ्रॉम इंडिया एंड पाकिस्तान वॉज फॉर्म्ड अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ लॉर्ड माउंटबेटन। पांच लोगों की एक समिति बनाई गई कि जिसमें दो प्रतिनिधि भारत के और दो प्रतिनिधि जो है वो पाकिस्तान के रहेंगे और एक प्रतिनिधि जो है वो उसके तौर पे चेयरमैन रहेगा लॉर्ड माउंटबेटन। द कमिटी अपॉइंटेड डिफरेंट कमीशंस कंसिस्टिंग ऑफ एक्सपर्ट्स ऑफ रेलेवेंट सब्जेक्ट्स टू सॉल्व ऑल द प्रॉब्लम्स। इस समिति ने अलग अलग कमीशन यानी कि छोटे छोटे ग्रुप्स को, कि जो एक्सपर्ट उसके अंदर शामिल थे, उसको काम दे दिया गया कि जिसके अंतर्गत वो अलग अलग प्रकार के जो है समस्याओं का समाधान ढूंढ सके। इन केस ऑफ एनी डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन बोथ द नेशंस एडमिटेड टू एक्सेप्ट द फाइनल डिसीजन गिवन बाय द आर्बिट्रेटर कंसिस्टिंग ऑफ वन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ इंडिया एंड वन ऑफ पाकिस्तान अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ द फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। अगर कभी भी कन्फ्यूजन होता है या तो किसी के मत अलग अलग होते हैं, ओपिनियन जो है वो अलग अलग होती है, तो दोनों राष्ट्रों को ये डिसीजन फाइनल मानना होगा कि जो उनके द्वारा मध्यस्थी जो करे उसके निर्णय को फाइनल मानना होगा, कि जिसमें एक प्रतिनिधि भारत से होगा और एक प्रतिनिधि पाकिस्तान से होगा और वो होंगे चीफ जस्टिस की चेयरमैनशिप के अंडर। मिलिट्री कमांडेंट जनरल ऑफ इंडिया कंप्लाइड द पार्टीशन ऑफ आर्मी मिलिट्री वेपन्स एक्सेट्रा। द ब्रिटिश आर्मी लेफ्ट इंडिया बाई फेब्रुआरी 28, 1948। ऑल ऑफिसर्स एंड एम्प्लॉयज ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन मिलिटरी जुडिशरी वर गिवन अपॉर्चुनिटी टू चूज वेदर दे वुड सर्व इंडिया और पाकिस्तान। सभी ऑफिसर्स, सरकारी ऑफिसर्स जो है, जो एम्प्लॉयज है, मिलिट्री के लोग हैं, शासन के अंदर बसे हुए लोग हैं, जुडिशरी के अंदर जो लोग हैं, उन सभी को एक समान तक दी गई, एक अपॉर्चुनिटी दी गई कि वो किसके साथ जुड़ना चाहते हैं, वो जिस भी राष्ट्र के साथ जुड़ना चाहते हैं उनको एक ऑप्शन दिया गया कि भाई अगर आप पाकिस्तान से जुड़ना चाहते हो तो भी ठीक है और भारत के साथ जुड़ना चाहते हो तो भी ठीक है। देयर वर गिवन एश्योरेंस अबाउट देयर पे अलाउंस सिक्योरिटी ऑफ सर्विस पेंशन एक्सेट्रा। अ लार्ज नंबर ऑफ रेफ्यूजीज फ्रॉम बोथ कंट्रीज माइग्रेटेड लीविंग देयर हाउसेस एंड प्रॉपर्टीज। इन सभी लोगों को उनके सैलरी अलाउंस और अपनी सर्विस की सिक्योरिटी की पूर्ण तरीके से खातरी दी गई। इंडिया सॉल्व द ट्रिमेंडियस प्रॉब्लम ऑफ देयर रिहेबिलेशन एंड रिस्टोरेशन वेरी स्किलफुली एंड पेशेंटली। जो भी पाकिस्तान से रेफ्यूजी आ रहे थे, कि जिन लोगों को पाकिस्तान में नहीं रहना था, बसना नहीं था, क्योंकि पहले तो भारत में सभी जगहों पे अलग अलग संस्कृति के लोग रहते थे, अब जो पाकिस्तान प्रांत के अंदर लोग ना चाहते हुए भी उनको पाकिस्तान में शामिल किया गया, क्योंकि सरहद उस तरीके से बनी थी, तो उन लोगों को भारत में आना था, तो उनको भारत ने बड़ी ही पेशेंटली यानी कि शांतिपूर्वक तरीके से वहाँ पे अपना लिया गया। देन डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर एंड होम मिनिस्टर सरदार वल्लभ भाई पटेल मर्ज्ड अबाउट 562 स्मॉल एंड बिग प्रिंसली स्टेट्स ऑफ इंडिया इनटू इंडियन यूनियन। सरदार वल्लभ भाई पटेल स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन आयरन विल एंड डिप्लोमेटिक नेगोशिएशंस सॉल्व द प्रॉब्लम्स।
उसके बाद जो सबसे बड़ा काम करना था वो था 562 रजवाड़ों को एक और अखंड भारत के अंदर जोड़ना, क्योंकि ये काम बहुत ही साहस और बड़ी ही कुशलता मांग लेने वाला था। इसलिए इस काम को करने के लिए सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम चुना गया। येट लॉन्ग टर्म प्लानिंग टू फाइंड आउट अ सॉल्यूशन टू प्रॉब्लम्स लाइक इफेक्ट्स ऑफ कम्युनल राइट्स ड्यू टू पार्टीशन, द शॉक ऑफ महात्मा गांधीज डेथ टू मेक इंडिपेंडेंट इंडिया, सेल्फ रिलायंट विद द हेल्प ऑफ गुड गवर्नेंस, द वीक कंडीशन ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर टू क्रिएट एन एटमोसफियर ऑफ पीस एंड ट्रैंक्विलिटी इन द कंट्री, द इंटरनल एक्सटर्नल सिक्योरिटी ऑफ द कंट्री एक्सेट्रा बिकम नेसेसरी। इस सभी मुश्किलों से ऊपर उठ के भी एक बड़े प्लानिंग के तौर पे कई सारे ऐसे मुद्दे हैं कि जिसका सॉल्यूशन ढूंढना ज़रूरी था, जो दंगे फसाद हुए जाति के आधार के ऊपर, महात्मा गांधी की जो हत्या हुई उनका जो शोक था पूरे देश के अंदर, एक आत्मनिर्भर सरकार बनाना, उसके बाद था कि जो भी किसान है और भारत की जो कृषि है उसकी बिगड़ी हुई हालत को सुधारना, और एक शांति और सहकार भरा वातावरण का सर्जन करना, ये सबसे बड़ी चुनौतियां तभी की सरकार के सामने थी। सो ये था इंडिया बिकमिंग इंडिपेंडेंट एंड द इमीडिएट प्रॉब्लम्स ऑफ इट, यानी कि भारत जब स्वतंत्र हुआ तो उसके सामने क्या क्या प्रॉब्लम्स समस्याएं थी। ओके, जस्ट अ सेकंड। अब इसमें जो क्वेश्चन आंसर स्टूडेंट दिए गए हैं एक्सरसाइज के तौर पे, क्विट इंडिया मूवमेंट एंड द वेरियस इंसिडेंट्स ऑफ द मूवमेंट, ये सारे आपको स्पेसिफिक पैराग्राफ के अंदर मिल जाएंगे। साइमन कमीशन, दांडी मार्च है, सुभाष चंद्र बोस के बारे में जानकारी है, डिमांड फॉर कंप्लीट इंडिपेंडेंस, इसके पूरे पैराग्राफ ही है शॉर्ट नोट्स के फॉर्म। ठीक है, तो इसके आपको पैराग्राफ्स के अंदर ही आंसर मिल जाएंगे, बिकॉज इसको ज़्यादा डिस्कशन करने की ज़रूरत नहीं है। जब भी हमने लेक्चर लिया था तभी इस सभी क्वेश्चन को बड़ी अच्छी तरीके से डिस्कशन कर लिया था, इसके बारे में डिस्कस कर लिया था। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक आज का लेक्चर रखते हैं। आई होप कि आप सभी लोगों को अच्छा लगा होगा आज का लेक्चर। तो यहाँ तक रखते हैं, थैंक यू, स्टे ब्लेस्ड, स्टे हैप्पी।